आज अपना सीन हो चुका है बाइक के साथ में, जो कि काफ़ी टाइम से खड़ी हुई थी। मैं एग्जॉस्ट भी लगवाना था, तो भाई मैंने जैसी निकाली तो इसकी बैटरी लो थी। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू दी चैनल। तो भाई आज अपना सीन हो चुका है बाइक के साथ में, जो कि काफ़ी टाइम से खड़ी हुई थी। तो आज मुझे ले जानी थी, कुछ 2-3 काम थे, नंबर प्लेट लगवानी थी और इसमें एग्जॉस्ट भी लगवाना था। तो भाई मैंने जैसी निकाली तो इसकी बैटरी लो थी और भाई मैंने RSA को कॉल कर दिया, भैया आगे आधे घंटे में दिखाता हूँ अंदर। तो भाई ये खड़ी अपनी GT, जिसकी हो गई है बैटरी लो, और RSA से भैया आ चुके हैं, जिसमें भाई बहुत जल्दी आ गए, 30-40 मिनट में आ चुके हैं ये। तो ये क्या नाम है आपका? तो इसकी बैटरी लो हुई है या कोई और भी दिक्कत आई है इसमें? नहीं, अभी तो मैं और चेक कर रहा हूँ, बाकी तो अच्छा। तो बैटरी लग रहा है। तो भाई देख लो भाई, RSA यूज़ हो चुका है मेरा 2 महीने के अंदर ही, क्योंकि काफ़ी टाइम से मुझे टाइम नहीं मिला था इसको चलाने के लिए, और भाई बहुत ज़्यादा धूल भी लग चुकी है। और इसके दोनों साइड के भाई पैनल भी खोलने पड़ते। तो देखो भाई कितनी बड़ी बैटरी आई है इसको स्टार्ट करने के लिए। स्टार्ट तो भाई मैं भी कर सकता था, लेकिन भाई धक्का मारने वाला कोई होना चाहिए था। भाई वेट ही इसमें इतना है कि भाई बढ़ती नहीं है आगे। तो देखते हैं आगे इसमें और क्या प्रॉब्लम दिखती है। वैसे तो बैटरी लो हुई होगी। स्टार्ट हो चुकी है और इसको बोला लगभग आधे 1 घंटे स्टार्ट रखना है अभी, क्योंकि बैटरी कुछ ज़्यादा ही लो हो गई थी। और यहाँ पे भाई आधा घंटा लगभग हो गया। ये खड़ी हुई अपनी GT। तो भाई कभी भी किसी को अगर कोई भी दिक्कत आती है स्टार्ट होने में, तो भाई RSA को ज़रूर कॉल करें। जैसे कि भाई आधे 1 घंटे में आपका RSA आ जाता है और स्टार्ट कर देता है बाइक को। एंड भाई पंचर भी हो जाता, आपकी बाइक में पंचर भी हो जाता, तो भाई RSA को कॉल कर दो, आपको आ जाएगा वो। सो गाइस फाइनली वेट इज़ ओवर। तो आज भाई बज रहे हैं शाम के 5 और अभी हूँ मैं स्वर्ण जयंती नगर अपनी जॉब पे। तो अभी निकलता हूँ मैं एग्जॉस्ट लगवाने के लिए, जो कि काफ़ी टाइम से सोच रहे थे और सर्विस हो चुकी है, जैसे कि आपने ब्लॉग देख लिया होगा। तो निकलते हैं अभी थोड़ी बहुत देर में। बाइक खड़ी हुई है अभी पार्किंग में नीचे, तो नीचे चल के दिखाते हैं आपको। चलते हैं एग्जॉस्ट लगवाने के लिए। सो गाइस ये खड़ी अपनी GT, अभी लाइट आ नहीं रही है नीचे पार्किंग में, अंधेरा हुआ पड़ा है। तो देरी ना करते हुए भाई निकलते हैं एग्जॉस्ट की फ़िटिंग कराने के लिए। बाकी कुछ इसमें से अभी पार्ट निकलवाने भी हैं एग्जॉस्ट लगवाने के बाद में, चल के दिखाते हुए। यहाँ तो अभी अंधेरा हो रहा काफ़ी। सो गाइस अभी पहुँच चुके हैं, लेकिन मैंने पीछे व्लॉग स्टार्ट नहीं किया था, क्योंकि भाई बहुत ज़्यादा जाम था पीछे, बहुत ज़्यादा जाम। बहुत देर में निकला हूँ वहाँ से। तो भाई अभी जा रहे हैं हम मार्टिन भाई के पास में, जो कि वही करेंगे इसमें सेट एग्जॉस्ट को। तो भाई सामने ही रहते हैं मार्टिन भाई, एक बार इनके पास कॉल कर लेता हूँ। सो गाइस इंस्टॉलेशन का वीडियो बना नहीं पाया था मैं, क्योंकि बाइक में डबल स्टैंड था नहीं,
और भाई बाइक मुझे पकड़नी पड़ी और भाई कस रहा था। तो अभी कराने आ चुका हूँ मैं फ्यूल अप, और इंस्टॉल हो चुके हैं अपने AEW। कराते हैं फ्यूल अप और चेक कराते हैं साउंड को कि कैसी आती है साउंड इसमें। भाई बिल्कुल ब्लिंक कर रहा है इसका मीटर। तो गाइस फ्यूल अप हो चुका है, चेक करो भाई, साउंड चेक करो इसकी। भाई एकदम रॉ पावर आ चुकी है भाई, एकदम रॉ। ऐसा लग रहा है इसमें और ज़्यादा जान आ चुकी है भाई इंजन में। तो भाई अभी अपने स्टॉक एग्जॉस्ट उठा लेते हैं वहाँ से। कॉल कर लूँ भाई। तो भाई सामने खड़े अक्षित भाई अपनी इंटरसेप्टर लेके। मोटो टॉर्क लगा दिया भाई अब भाई ने अपने में। हैं? लेके जाओगे? हाँ आराम आराम से ले जाऊंगा इस पे, और क्या है। चेक करो भाई, चेक करो। चेक करो भाई, चेक करो, साउंड चेक करो भाई। AEW वर्सेस मोटो टॉर्क। अभी भाई राइडर चेंज होंगे। भाई रिएक्शन दे वो लोगों के।
भाई राइडर चेंज हो चुके हैं, अक्षित भाई चला रहे बेरी और मैं आ गया भाई इंटरसेप्टर पे, जो कि आपने पहले देख लिया होगा। भाई पता नहीं अपने से ज़्यादा मुझे इसमें ज़्यादा पावर फील हो रही है, क्योंकि भाई इसमें प्लग चेंज है। भाई फाइनली इंस्टॉल्ड हो चुके हैं। बैक फायर सुनो गाइस, बैक फायर। भाई मोटो टॉर्क मुझे बेकार लगता था, लेकिन भाई बिल्कुल बेकार नहीं है भाई, एकदम पैसा वसूल चीज़ है, फुल पैसा वसूल। भाई बेस और ज़्यादा है इससे भाई, इसमें काफ़ी लाउड है भाई, काफ़ी लाउड। गाइस अभी थोड़ा ट्रैफिक ज़्यादा है इस रोड पे। भाई इसमें बहुत ज़्यादा पावर महसूस होती है, पता नहीं क्यों मुझे। चेक करो भाई, साउंड चेक करो। भाई चेक करके बताना ब्लॉग कैसा लगा आप लोगों को, मज़ा आ रहा होगा आपको काफ़ी। तो फाइनल भाई चलते अब घर की तरफ, चलो निकलते हैं फिर, है ठीक ठीक। सो गाइस ब्लॉग को करते हैं यहीं पे अभी एंड, क्योंकि भाई मैं तो थक चुका हूँ, सुबह से बाहर ही था मैं, और भाई इस पर डिटेल में वीडियो लाएंगे आपके लिए। तो टेक केयर, बाय बाय।